गेमिंग वर्ल्ड के इस नए वीडियो में। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक ऐसा गेम जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। आपने इंट्रो में देख लिया होगा इस गेम का जो गेम प्ले आपने देख लिया होगा, और इस गेम का नाम है टर्बोप्रो फ्लाइट सिम्युलेटर। तो एक फ़्लाइट सिम्युलेटर है ये, बहुत ही अच्छा, जो इसके ग्राफिक्स भी बहुत ही अच्छे, और इसके जो कंट्रोल्स आप देख सकते हैं बहुत ही HD मतलब ग्राफिक्स के साथ आप कंट्रोल इसके देख सकते हैं, और ये जो सेटिंग्स भी बहुत अच्छी है इसकी। चलो हम इसे खेल के बताते हैं। देखिए बहुत सारे मिशंस भी आपको इसमें देखने मिलते हैं, आपको मिशंस कंप्लीट करना है और खेलते जाना है। ये देखिए हम इसका एक गेम प्ले आपको बताते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स बहुत ही HD जो है इसके ग्राफिक्स है, रियल ग्राफिक्स है इसके। और ये हमारा प्लेन, चलो मैं आपको इसके कंट्रोल्स बता देता हूँ, बहुत ही अच्छे जो इसके कंट्रोल्स है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा प्लेन है। देखिए जो सीट्स है इसकी, हम यहाँ पे बैठ भी सकते हैं, ठीक है। ये देखिए एकदम रियल विंडोज़, यहाँ पे एकदम रियल ग्राफिक्स के साथ, बहुत ही अच्छा। और इसकी खास बात यह है कि सिर्फ और सिर्फ 49 MB में ये गेम आपको मिल जाएगा। ओके, सिर्फ और सिर्फ 49 MB में आपको गेम मिल जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, आप इसका कंट्रोल देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे। 2 इंजन प्लेन जो है इसमें, 4 इंजन प्लेन भी, और बहुत सारे प्लेन आपको अनलॉक भी करना होगा, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, आप पूरा आप देख सकते हैं इंटरफेस, बहुत ही एकदम रियल प्लेन जैसा है। फ्रेंड्स चलो आप गेम प्ले देख लीजिए इसका, और आप लास्ट में मैं आपको डाउनलोड प्रोसेस भी इसकी बता दूंगा। बहुत ही इजी डाउनलोड प्रोसेस है, प्ले स्टोर में आपको ये गेम मिल जाएगा, और एनी अदर स्टोर में भी आपको ये गेम मिल जाएगा।